तो भाई ये जा रहा था बाहर और यो तो आज पढ़ लिया कित बराबर का इसका ला के करण जावा था तू और यो बाहर हैं चल ले चल दे बेटा सोन दे दे। तो एक बार देखूंगा ये प्याज टमाटर डाल रखी थी तेल में किसा के रिस्पॉन्स चल रहा है देखते हैं सब्जी का। इसमें थोड़ी भिंडी और साथ में भाई और भिंडी की सब्जी काटने लगी साथ के साथ।